अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। जैसे कि आप सब मुझे जानते हैं आशिश ब्लॉगर, और वेलकम टू द न्यू ब्लॉग। जैसे कि हमने लास्ट टाइम मरी जाना था और हम इसलिए नहीं जा सके क्योंकि उधर बर्फ़बारी बहुत ज़्यादा हो रही थी, जिस वजह से रास्ते सब बंद हो गए थे और हम मरी नहीं से जा सके। और गाइस अभी मैं कॉलेज से वापस आया हूँ, मैंने अभी तक यूनिफॉर्म भी नहीं उतारा। और आज हमारे कॉलेज में बोनफायर पार्टी हो रही है तकरीबन 9 बजे, और उसके लिए रेडी होते हैं अभी और दिखाते हैं आपको क्या सीन होता है उधर। चलिए हमारे साथ बने रहिए। सो गाइस आज का ये है मेरा कॉस्ट्यूम, ये हम पहन के जाएंगे। सो जैसे कि गाइस अभी मैं रेडी हो चुका हूँ, अभी हम निकलेंगे पार्टी के लिए। सो दिखाते हैं आपको क्या बन। सो गाइस अब हम पहुंच चुके हैं कॉलेज में। ये देखें लड़के आ रहे हैं, अब स्टार्ट हो गई पार्टी। यहाँ पे रिक्शा खड़ा है, इसमें लकड़ियाँ थी। रज़ा कैसा आके लग रहा है तुम्हें? सही बताओ ना कैसा लग रहा है? मैं यहाँ पे आके बहुत अच्छा लग रहा है, माशाल्लाह बहुत अच्छा माहौल है। तो गुलाम हैदर आपको कैसा लग रहा है इधर आकर? मुझे यहाँ पर आकर बहुत अच्छा लग रहा है, यहाँ पर बहुत अच्छे लोग हैं और अच्छा पप्पू पेंशन ये देखो ये बच्चों ये पप्पू पेंशन वाले आ गए हैं। और पप्पू पेंशन वाले ये हमारे बच्चा रखा हुआ है। यार ऐसी बातें नहीं करो, व्लॉग में आएगा ये सब। अच्छा लगता है। हाँ ये व्लॉग में आएगा। कॉलेज की एक न्यू पार्टी है, बॉन्ड पार्टी है, बहुत मजा आ रहा है हमें।